अच्छा मैं कुछ साहब पहले ये दसो बकरी जो तो इतना साल तो उम्र तक क्या है उम्र मेरी 18 साल है। 18 साल तो इतना 18 साल ना काम किते हुए मगर ये तो दसो तो क्या बकरी क्या नुकसान थे क्या फायदा है तो इतना दिलचस्पी रखी पे क्या फायदा है इन्हें तो बच्चे सेल करके बकरा रख छुड़े हैं। अच्छा ले ले बदला बेच ले ले छोड़ दे बड़े अपने होने पे चिट्टे ले ले बीतल होने पे हाँ इन्हें उन्हें छोड़ दे ले ले इन्हें बच्चे बेच दे बकरा रख गिनने हैं। तो दाद तो ने कितना बकरे हैं तादाद इन्हें बहु हजार नहीं तादाद है केरे नस्ल तो ने शेरिए बीताले रायपुरी है गुलाबी है अमरसरी बीताले होटल क्रास बीताले हर नस्ल की बकरी बदी है। अच्छा हर किस्म के बकरे हैं तुसा क्या सेल भी करें दे या आपने वैसे शौकिया तो रखी पे शौकिया तो रखी पे है कि असा होने का वीडियो ला बेबे हेन बेच मिला गोर फार्म जा असा होने का रकबे बज रहे हैं रकबा जाता है तो जमीन रानी जनी है बज रहा रानी जन रहा क्या कर रहे हैं पानी जन लाना है। अगर दोस्त कोई घिनना चाहे तो क्या उनको तो दे सकते हो ना दे सकते बकरियां उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैर वफियात से होंगे। मोहम्मद यूसुफ बात करूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म और गैरागादी खां से। आज मेरे दोस्त एक ऐसे फार्म पे मैं मौजूद हूँ जहाँ पे बकरियाँ आपको दिखाई देंगी और ऐसे आज हुनर के पास हूँ मेरे दोस्त और आपसे वो आपको ना एक अच्छी इन्फॉर्मेशन और आपको मालूमात देगा और इंशाल्लाह मेरे तो गुजारिश है मेरी वीडियो आपने कंप्लीट देखना। वीडियो में बहुत ही मज़ा आएगा आपको हो सके इसकी कोई ज़बान आपको कोई समझ आ जाए कोई आपके मतलब क्यों हो और इंशाल्लाह बहुत ही मज़ा आएगा। और इसी से सारा कुछ इंटरव्यू लेते हैं क्या नाम है इसका भाई का और ये कहाँ का रहने वाला है और क्या ये बकरियाँ होती हैं या नहीं होती क्या काम करता है इसी से इंटरव्यू लेंगे। अस्सलाम वालेकुम भाई क्या हाल है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह भाई सबसे पहले अपना तारुफ कराएं। हमारा नाम है पीर भाई माशाल्लाह सारा चंगे माल चंगा बीतल अबला अमरसरी बीतल हरन शेरा प्रिंट है हरन राजनपुरी बकरी में गुलाबी मौजूद है इस सार लाट में हरन बकरी मौजूद है। सर की गाल का यार उर्दू साकू समझ नहीं आती। हरन में बकरी मौजूद है इसके सार माल के अच्छा शेर माल मैं होना कि मैं रकबे में आता वीडियो बेला में है ना माल बेस मिला गोड़ फरम ना मजा दे के बकरा ने गफन तैयार बकरा ना गारंटी शुदा मजा दे प्रेनेट बकरा। अच्छा पीर भाई मैं कोई तो ए दसो तो कितना अरसा तक ये काम करेंगे? ए 8-10 साल से 10 साल से शौक थी अभी 10 साल। अच्छा माल लगाता था इतना बड़े माल शौक ना था ना बकरा शौक अभी। अच्छा क्या तो ने और भी दोस्त माल घेने में न जाने घेने में दे घेने में न कितो इस्लामाबाद पिंडी लाहौर कराची इस्लामाबाद हर पास बंदे हर पास से मेहमान है माल गिन में। अच्छा यार तुमको ये दसा और राजनपुरी बकरी की क्या पहचान होती है बीतल की क्या पहचान होती हर बंदा आते यार ये बीतल है लेकिन बीतल ब्लैक बीतल भी होती है ना लेकिन ब्लैक भी होती है लेकिन वो बीतल प्योर नहीं होती निशानी प्योर क्या निशानी होती मुझे ये दसा यार प्योर बीतल निशानी है नकोड़ा सही है ये जो बकरी मेरी खड़ी है मैं नकोड़ा प्योर सही है कान कटी प्योर होती ओ जे काला गजना होना है वो माल वो नहीं होता वो अमर से बीतल हो जाना ये असल बीतल है ना ये करी दे असल बीतल है माशाल्लाह दे। अच्छा सब के ज्यादा बकरी केरे दी ज्यादा डिमांड है प्राइस है सारी ने डिमांड इन्हें बीतने ज्यादा है जाने अबलाग दी ज्यादा है अबलाग दी और क्या है बीतल दी। अच्छा कुछ लोग आते हैं कि राजनपुरी बकरी ज्यादा चंगी है लेकिन उनके क्या सही आते हैं उन्हें नक मुंह थोड़ा है माजे बच्चे दूध त्रात्रा देनी है। अच्छा बकरी चढ़े मेले जा बकरा राजनपुरी ये मेले जा नहीं भी। अच्छा शेरा प्रिंट में जन अपना शेरा हर मच्छी की मती हर प्रिंट दी बकरी बती है। लोकेशन क्या है? लोकेशन डेरा गाजी कहां? अच्छा यार मुझे रसा तादाद कितनी बकरियां तेने? ये वाली का मैंने 40 खड़ी है 40 बकरी है 40 बकरी दे कितना दींदा है कि दींदा कितना खर्चा थी वदे? इन्हें खर्चा कोई जगह नहीं बात भी अगर चारा वगैरह भोसा तोड़ी गंदम खाल सारे नहीं आपको रकबे छोड़ना है रकबे वजह सारा खर्चा कोई जगह नहीं है। अच्छा रकम मतलब खर्चा कोई नहीं जैसा भी चारा डालो खा लेनी है जैसा डाल दो थोड़ा सब्जी थोड़ा छिलोड़न गिर जाए चादर खा में नो गिर गया तू चाह साडा। अगर कुछ दोस्त ना जो शहर रखना चाहते ना अगर उनके पास सब चारा नहीं होता वो क्या सटन एक खाल भो दाना दर लाप सटिया में ना तो अन्य सिर्फ यही नस्ल का माल है या और भी नस्ल का माल है? राजनपुरी निक्का पछा है ना बकरान राजनपुरी बड़ा टाइटी है ना टाइटी
तो ने तादाद कितने जानवरन ये ताई ये करने 40 है ना सारी तादाद तो साने सारी तादाद थी वैसे 250 पारू 250 पारू मतलब तो ने ईंट में हाजिर है ये मौजूद है ये बकरियां भी हैं बकरे भी हैं क्या हैं सारा बकरियां गाजनपुरी बकरियां ने बीतला वाला की छेड़ा बकरियां हर किस्म का माल है। क्या तुसा इस साल कुर्बानी वास्ते बकरे तैयार कितने जाने कितने तैयार वो कितना बकरा तैयार किते वो 500-600 बकरा है 500-600 बकरा तैयार किते हुए माशाल्लाह। अच्छा वो बकरे भी डिमांड है बकरे ऑन डिमांड है। अच्छा ठीक है यार फिर बस क्या ये तो बहुत अच्छी गल लगी लेकिन तुसा जो इतना अर्सा दिया तो काम करें अगर कोई तुम दोस्त कोई इन्फॉर्मेशन मालूमात पूछना चाहे तो क्या तुमको डाल सकते भाई जी डाल सकते हैं जरा मेहमान चाहिए डाल सकते हैं। अच्छा तुम्हारा फ़ोन नंबर है फोन नंबर का नहीं सब ना मोबाइल रख दे मोबाइल नहीं रखते मतलब तो कोई ज्यादा माल नाल प्यार है माल प्यार की वजह से मोबाइल नहीं रखते। अच्छा मतलब माल रखते हो बकरे तो को वाला मतलब माल है ना सारा शौक लाल माल है शौक रखते हैं सही है शौक का माल है। अगर कोई दोस्त घिनना चाहे तो बकरे क्या दे सकते उन को या दे सकते हैं कोई आ सकता मेहमान। अच्छा दे सकते मतलब है प्राइस ज्यादा होती या कम होती ना कम होती लेकिन के और गोट फार्म होते जा मंडी दे लोग जा मांग के घिन देना है भला माल यो मिलते है ऐसे आप इलाके जो एक दो जना इकट्ठा कीता है मंडी दा है भला सारा माल मतलब मंडी दा माल सही नहीं होता हां मंडी दा सही नहीं होता। क्या तुसा जिम्मेवारी ची देसो जिम्मेवारी कितना जिम्मेवार क्या जिम्मेवारी देसो तुसा घर तक जिम्मेवारी देसो अगो जिंदगी में मेरे मालिक जाते थे सही है अगो मन्ने में नसीब दी गल है ता इन्हें सारा गफन में गिरा तैयार मतलब तुसा जरा माल लेसो घर तक जिम्मेवारी के साथ देसो घर तक जिम्मेवारी के साथ दे दूं भला दिया लड़वा के पैसे सही मान मिलन कोई गल नहीं। वाह गुड हो गया यार गुड हो गया क्या बात है तेरी जिम्मेवारी दा माल घर तक पैसे ने अगर तो ना भी भेजे माल भेज दे सो ये माल तो भेज दे दूं उन्हें अपना ईमान है पैसे भेजो ना भेजो ना सब बच्चे दे दूं। अच्छा गुड हो गया यार चलो अल्लाह आपको इज्जत दे। अच्छा फिर बस क्या आप लोकेशन में बताएं लोकेशन का आपकी क्या है लोकेशन डेरा गाजी गांव चुंगी नंबर 5 डेरा गाजी गांव चुंगी नंबर 5 ये आपकी लोकेशन है। अच्छा फिर भाई आपका माल बाकी और रकबे पे खड़ा हुआ है या रकबे पे 5-6 तो बकरा ओडे अब रकबे पे खड़ा है मंजिल दूर ये तो उधर दूर है ये दिखता है छेड़ी वजह से नहीं। अच्छा अच्छा फिर भाई माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त हुआ फिर भाई आपने इंटरव्यू दिया आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। और जी मेरे दोस्त आपने जो भी इन्फॉर्मेशन लेनी है जो भी बकरियाँ लेनी है ना पीर बाज के साथ डायरेक्ट आप आके मिलें डील करें फिर भाई आपके पास आए या किसी के पास आए हमारे पास आए डायरेक्ट आपके पास है क्या तावन करेंगे या नहीं करेंगे तावन करेंगे क्या तावन करेंगे कितना तावन करेंगे मेरी जो मेरी बात जो रेट होती बकरियां जा रेट 2-4 हज़ार तक कम दे दूं मैं जो भी रेट प्राइस होती मंडी दे अगर मंडी दे लोग बकरा गिना चाहे और गोल्ड फार्म तो ले कहीं पाकिस्तान तो कोई गोल्ड फार्म तो क्या उन्हें बराबर रेट है या घाट बस ज्यादा रेट होते हैं घाट दे रेट क्योंकि थोड़ा माल ज्यादा था संभलीना नहीं ताऊ ऐसा बिचाए पे आए। अच्छा ले ले जो खसी वाला राजनपुरी बकरा है ना अबे ताऊ ने नस्ल ने ताऊ बकरा पे आए पर नमी बी नस्ल रख निकले नस्ल रख फल निकले फल बच्चे रखो मैं अगले को माते जो कर गया उन्हें ये रखने पे आए। अच्छा मतलब इन्हें खुद हिफाजत करके खुद खिदमत करके वाला देते हो जी हां। अच्छा अगर कोई इनसे बच्चे की नाम चाहिए दे सकते हो ना बच्चे दे सकते हैं पे दे सकते हो जी हां। अच्छा ठीक हो गया गुड हो गया भाई गुड हो गया ठीक है मेरे भाई और सारा कुछ पीर बादशाह ने इंटरव्यू बता दिया सारे की इन्फॉर्मेशन दे दिए। और अगर इससे रब्ता करना चाहते हैं ये कहते हैं मेरा मोबाइल नंबर तो नहीं है और चलो मैं अपना मोबाइल नंबर दे दूँगा और आप और बात भी इससे करवा लूँगा आपकी इंशाल्लाह आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको बता दिए। अगर किसी भी नस्ल के लिए आपको जानवर चाहिए आप पीर बादशाह तो डायरेक्ट आप आके मिल सकते हैं ठीक है मेरे दोस्त। और अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह को फार्म सब्सक्राइब नहीं किया आप सब्सक्राइब करें साथ ही घंटे में प्रेस करें तो मज़ेदार वीडियो मैं अपने दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ ठीक है मेरे दोस्त। और हमें दी इजाज़त ओके अल्लाह हाफिज़।